तो केम छो मित्रों मजामा। मैं हूँ आपका वो दोस्त केवल हाजिर हुआ एक और नए वीडियो लेके। तो जैसे ही मैंने पहला वीडियो डाला तो आप सबने बहुत सारा अच्छे से प्यार दिया, उनके लिए थैंक यू। और पहले वीडियो में S65TR का जो डाला था उसके अंदर आप सबका सारे कमेंट आया कि मुझे इसका साउंड आउटपुट का डेमो चाहिए, तो वो फाइनली आ गया है। और इसका 5.1 का और साउंड आउटपुट का मैंने डेमो ऑलरेडी आ गया है चैनल पे, तो प्लीज़ देखिए एंड ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखिए। थैंक यू। तो केम छो मित्रों मजामा, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। इस बार का वीडियो रहने वाला है स्पेशली साउंड आउटपुट के लिए S65TR का, जो मुझे पहले वीडियो में बहुत सारे लोगों ने बताया कि इसका ऊपर एक अलग से डेमो साउंड का अगर मिल जाए तो अच्छा रहेगा। तो स्पेशली मैं उन सब भाइयों के लिए ये स्पेशली वीडियो बना रहा हूँ 5.1 का। तो हम स्टेप बाय स्टेप उसको देखेंगे कि किस हिसाब से इसका साउंड आउटपुट रहने वाला है। स्पीकर की बात करें तो हमने एक ये यहाँ पर अटैच करके रखा है इसका है, और दूसरा हमने यहाँ पर इसको यहाँ पर अटैच करके रखा है। तो ये दो यहाँ पर हो गए इसका वायरलेस स्पीकर। और इसका जो वूफर है वो इस हिसाब से कुछ रहने वाला है, ये उसका वूफर है इस हिसाब से। तो चलिए इसका अभी साउंड आउटपुट टेस्ट करते हैं। अगर हम रिमोट की बेसिकली बात करें तो कुछ हिसाब से इसका रिमोट रहने वाला है। यहाँ पर ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है, यहाँ पर प्लस माइनस का दिया हुआ है, यहाँ पर स्पेशली अलग से म्यूट का दिया हुआ है। यहाँ पर जैसे आप ये प्रेस करोगे तो मोड यहाँ से चेंज होता रहेगा। जैसे अगर हमने ये प्रेस किया है यहाँ पर USB आ गया, फिर से ये ऑप्टिकल आ गया, ये ब्लूटूथ मोड आ गया। अगर आपको ब्लूटूथ मोड डायरेक्ट कनेक्ट करना है तो यहीं से भी आप कर सकते हो। ये डायरेक्ट ब्लूटूथ मोड दिया हुआ है अलग से। फिर यहाँ पे साउंड आउटपुट के लिए अलग अलग मोड दिए हुए हैं। ये भी सिनेमा हो गया, ये AI प्रो हो गया, ये भी सिनेमैटिक फिर से आ गया। इस हिसाब से ये अलग अलग साउंड इफेक्ट अगर आपको चाहिए तो यहाँ से आप चेंज कर सकते हो। अगर आप पेन ड्राइव लगाते हो तो उसको फास्ट फॉरवर्ड करने में या सॉन्ग चेंज करने में ये उसका यहाँ पर हेल्प करेगा। तो कुछ इस हिसाब से उसका बटन दिया हुआ है, यहाँ पर सेटिंग वगैरह दिया हुआ है। तो इस हिसाब से कुछ इसका रिमोट मिलने वाला है। तो अभी हम इसका सबसे पहले देखने वाले हैं 5.1 का जो सराउंडिंग इफेक्ट है वो हम इसका टेस्ट करेंगे कि कैसा है कैसा नहीं है। इसका दो स्पीकर यहाँ पर हमने लगा दिए, एक स्पीकर यहाँ पर है, एक स्पीकर यहाँ पर है, और ये इसका वूफर वगैरह है। तो चलिए अभी इसको हम शुरुआत करते हैं। तो अभी आप जो देख रहे हो वो 5.1 का डोल्बी ऑडियो में है। अगर आप यहाँ पर ऐसे जैसे ही इसका जैसे आप रिमोट लोगे और यहाँ पर अभी ये वाइट में है, तो उस हिसाब से अगर आप जैसे ही साउंड बढ़ाएंगे तो यहाँ पर ये रेड होता जाएगा, मतलब साउंड आउटपुट इसका बढ़ रहा है, उस हिसाब से आएगा ये।